बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। होंडा CG 125 के बैक व्हील में एक कॉमन सी प्रॉब्लम है कि उसके ड्रम बुश जो हैं वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। और जब किसी भी बाइक के ड्रम बुश ख़राब हो जाएं तो बाइक जो है जैसे ही आप गियर लगा के क्लच छोड़ते हैं तो आपको झटका फील होता है। लेकिन अगर आपकी बाइक में यही झटका ड्रम बुश डलवाने के बावजूद भी रहे तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है? अक्सर आपने देखा होगा कि ये जो गरारी वाले बोल्ट हैं CG 125 के कम लूज़ होते हैं, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन इसीलिए मैकेनिक जो हैं इसको इग्नोर करते हैं, अक्सर चेक ही नहीं किए जाते। अक्सर औक़ात इन गरारी वाले बोल्ट्स के लूज़ होने की वजह से भी ये झटका जो है पहले से ज़्यादा होता है और ड्रम बुश भी जो हैं इसी बोल्ट्स के लूज़ होने की वजह से जल्दी ख़राब हो जाते हैं। अब इन बोल्ट्स को टाइट भी किया जा सकता है। अगर ये बोल्ट लूज़ हों तो इनको टाइट करना भी मुश्किल नहीं है। वैसे तो हर ट्यूनिंग के दौरान इन बोल्ट्स को चेक कर लेना ज़रूरी है। अब इनको एक बार टाइट करते हैं। अब ये नट जो है ये टाइट नहीं हो रहा, सिर्फ घूम रहा है। तो इसको टाइट करने के लिए हो सकता है वो इधर से घूम रहा हो। यहाँ पे ऐसे लगा के टाइट करके देखते हैं। देखें, इधर से घूम भी नहीं रहा, उसके बावजूद ये नट जो है टाइट नहीं हो रहा। अब मसला क्या है? मसला इसका ये जो बोल्ट है उसकी चूड़ियाँ ख़राब हैं। अब या नट की चूड़ियाँ ख़राब हैं या बोल्ट की चूड़ियाँ ख़राब हैं, उसके लिए हमें खोल के चेक करना पड़ेगा। इसको खोलने की ट्राई करते हैं, हो सकता है ये खुले भी ना। अब ये बोल्ट जो है खुल नहीं रहा बल्कि ये घूम रहा है। अगर ये ना खुले तो फिर हमें इस साइड से ग्रिप प्लास की मदद से इसको होल्ड करना है। बोल्ट ना खुले तो उसका यही इलाज है कि आप किसी भी सुंबे की मदद से पंच करके भी उसको इजीली निकाल सकते हैं। अब इसके ये बोल्ट जो है बाकी के भी हमें चेक करने पड़ेंगे। अगर बाकी के ठीक हैं तो सिर्फ एक बोल्ट रिप्लेस हो जाता है, अदरवाइज़ सारे रिप्लेस करने पड़ेंगे। अब बाकी के बोल्ट जो हैं उनको चेक कर लेते हैं। ये भी फुल टाइट है, ये भी फुल टाइट है, ये भी फुल टाइट है। एक बोल्ट का ही प्रॉब्लम है और एक बोल्ट जो है वो हम रिप्लेस कर देंगे। अक्सर सारे बोल्ट जो हैं वो भी लूज़ हो जाते हैं तो फिर ये प्रॉब्लम जो है झटके वाली ज़्यादा आ जाती है। अभी हम बोल्ट किट जो है वो क्रॉनलिफान कंपनी की आपको 125 में बहुत ही अच्छी क्वालिटी में मिल जाती है। इसके बोल्ट जो हैं 4 अदद बोल्ट होते हैं और 4 अदद नट होते हैं। इसी में से एक निकाल के हम फिट कर देते हैं। अब इन बोल्ट्स की क्वालिटी आप चेक करें। अगर आप चाहते हैं कि बार बार बोल्ट जो हैं वो ढीले ना हों तो फिर आप सिलिकॉन वगैरह लगा के इसको टाइट करेंगे तो फिर ये प्रॉब्लम इंशाल्लाह नहीं आएगा। एक बार हाथ की मदद से आपने इसको प्रॉपर और सीधा टाइट कर लेना है। उसके बाद आप इसको व्हील में लगाएंगे, व्हील में लगा के इसको बाकी टाइट कर लेंगे। अब ये फुल टाइट हो चुका है। हमने जो सिलिकॉन लगाई है जब ये खुश्क होगी तो इंशाल्लाह ये बोल्ट जो है बार बार ढीला भी नहीं होगा। अब बाकी इसके ड्रम बुश जो हैं वो थोड़े डैमेज हैं। अगर ड्रम बुश भी डैमेज हों तो वो भी आपने ज़रूर रिप्लेस करने हैं। अब आप देखें, एक बोल्ट ख़राब है, एक ही बुश जो है वो ख़राब है इसका। यहाँ पे आप अगर गौर से देखें, बाकी बुश जो हैं वो तकरीबन ठीक हालत में हैं, लेकिन एक बुश जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। वही वाला बुश ख़राब है जिस साइड का बोल्ट ख़राब था, बोल्ट लूज़ था। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।